एक दिन एक ब्राह्मण कबूतर ट्रैक्टर चला रहा था। ट्रैक्टर की ट्रॉली में ढेर सारे अमरूद भरे हुए थे। कबूतर खुशी खुशी गाना गा रहा था। तभी पेड़ पर बैठा शरारती तोता चुपके से नीचे उतरा और अमरूद चुराने लगा। कबूतर ने ट्रैक्टर रोककर जोर से बोला, अरे भाई, मेहनत से कमाया फल चोरी मत कर। तोता हंसकर बोला, थोड़ा बांट लो तभी दोस्ती पक्की होगी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि बांटने से मिठास और बढ़ती है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो PKI Story W 5D चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।